विधानसभा भवन भराड़ीसेन में आयोजित एक भव्य कार्यक्रम में वाइब्रेंट बर्ड्स ऑफ कोटद्वार नामक पुस्तक का विमोचन मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी एवं उत्तराखंड विधानसभा अध्यक्ष ऋतु भूषण खंडूरी द्वारा संयुक्त रूप से किया गया। इस अवसर पर राज्य के वन मंत्री सुबोध उनियाल, कृषि मंत्री गणेश जोशी, विधायक शहजाद अनिल नौटियाल, मुन्ना सिंह चौहान, डीजीपी दीपम सेठ सहित विभिन्न विभागों के सचिव एवं विधानसभा सचिवालय के अधिकारीगण उपस्थित रहे। ये पुस्तक कोटद्वार क्षेत्र में पाई जाने वाली 450 से भी अधिक प्रजातियों के पक्षियों एवं कई दुर्लभ प्रजातियों का संकलन है। इन पक्षियों की अद्भुत तस्वीरें फोटोग्राफर राजीव बिष्ट द्वारा खींची गई हैं। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सभी को बधाई दी। तो ये एक छोटा सा प्रयास था। दूसरा, मैं कोटद्वार विधानसभा से विधायक भी हूँ और वहाँ मैंने देखा है पिछले 8-9 सालों में कि वहाँ पर चिड़ियाओं की जो प्रजातियां हैं वो बहुत सारी हैं और विदेश से भी वहाँ चिड़िया आती हैं। करीबन 500 से ऊपर प्रजातियां वहाँ पाई जाती हैं। तो एक किताब हमने बनाई थी जो कि हमारे कोटद्वार का ही फोटोग्राफर हैं राजीव बिष्ट, उनकी फोटोग्राफी है। सारी जो चित्र आप लोग देखेंगे उसमें हम ये दिखाना चाहते हैं पूरे भारत को कि जहाँ एक तरफ हमारे यहाँ रिलीजियस टूरिज्म है, एडवेंचरस टूरिज्म है, वहाँ